और ये पार्ट तो हम पिकअप से दहेज का सामान लेने के लिए आ गए थे। फिर पापा की गाड़ी से जैसे कि मैं मार्केट के अंदर आ गया था कान्हा के कपड़े दिलाने के लिए। फिर अभिनंदन भैया के साथ फालूदा पीने के लिए आ गया था। विश्वास वाले की दुकान पे से हमने कपड़े लिए। फिर हम आ गए थे एक और दुकान पर कान्हा के लिए कोट पैंट लेने के लिए। फिर मार्केट के अंदर से हम आ गए थे एक जूते चप्पल की दुकान पर, तो यहाँ पर मुझे जूतियां पसंद आ गई थी। फिर हमारा सारा सामान लेकर हम चलते थे पापा की गाड़ी देने के लिए। पापा की गाड़ी देकर हम आ गए थे पिकअप के पास। हमारा जितना राइजा का सामान है वो सब आस्था के अंदर रखवा दिया है। कान्हा मामा के साथ महाराणा चौक आ गए थे हम कुछ खाने पीने के लिए। पार्वती नदी को देखते हुए और शिव मंदिर का दूर से दर्शन करते हुए हम चलते थे भौरी की तरफ। फिर हम आस्था से बाहर आए थे कि पिकअप को कान्हा मामा बहुत भयंकर तरीके से भगाने लग गए। लाइक शेयर सब्सक्राइब, जय श्री राम।